ये जो लॉक है ना, इनके ऊपर लॉक के ऊपर एक प्लास्टिक नुमा एक चीज़ लगी होती है, यानी पीछे वाला जो डोर है ना, इसकी ये रबड़ देखें बिल्कुल परफेक्ट है। ठीक है, इसे उतार के मैं आपको नई टेप लगा के दिखाऊंगा, मगर ये शॉक है, फ़र्क देखें। तो इसका मैंने एक छोर, अगर ये प्लास्टिक इसके अंदर का मिल जाता है तो फिर तो बेस्ट हो जाएगा। वाला जो है इस पे भी वही सिस्टम आ रहा है। ठीक है, अब मैं ये देखें, मगर अब हम तेज़ी से बंद करेंगे तो ठीक हो जाएगा। ये देखें, ये देखें, ये इनके ऊपर। ठीक है, क्योंकि जब आप यहाँ से इसको 2 पे लेके जा। हेलो, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल जॉय विद जुनैद के साथ आप लोगों को बहुत खुशामदीद कहता हूँ। तो आज एक छोटी सी वीडियो मैं ये बना रहा हूँ कि कार के जो डोर्स होते हैं, ठीक है, डोर्स में एक अलग किस्म की आवाज़ आती है। आवाज़ किस किस्म की आती है मैं वो भी बताता हूँ। और जो ये कार की जो डिग्गी है, यानी ये डिग्गी, ठीक है, ये देखें, ये अभी सही बंद नहीं हुई। देखें, आप क्लोज करके मैं दिखाता हूँ, ये देखें, ये सही बंद नहीं हो रही। तो ये मैंने पहले भी ये मसला हल किया था, यानी जो लॉक वाले होते हैं, लॉक वालों से मैंने ये मसला हल करवाया था, मगर मेरा ख्याल है कि उसका लॉक जो है वो अटक गया है। उसको कैसे ठीक करते हैं, आवाज़ क्यों करते हैं ये दरवाजे, वो भी मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, और उसका एक छोटा सा शॉर्ट हल भी है मेरे पास, मगर वो कुछ इतना पावरफुल नहीं है, मगर फिर भी आपका काम कर जाएगा। ठीक है, तो फिर मेरे साथ जुड़े रहें आप, मैं आपको बताता हूँ। जैसे अभी लेट्स सपोज ये वाला दरवाज़ा मैंने खोल लिया है, ठीक है, ये ठीक है। अब इसका साउंड सुने आप, ठीक है, ये देखिए, ये इसका साउंड बिल्कुल परफेक्ट है, यानी ये आप देखें, ये ठीक है। अभी आप इस वाले डोर का सुने, ठीक है, ये देखिए, इसमें ये देखें, ना होने से बेहतर है, कुछ गुजारा कर रहा है। ठीक है, अब जो दूसरे साइड का जो है वो मैं आपको उसमें भी आवाज़ सुनाता हूँ। ठीक है, अच्छा जी, तो ये वाला डोर जो है ना, अब इसको देखें, ये देखें, ये देखें, इसका इसमें और उसमें, इसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। ये क्यों आवाज़ करता है मैं आपको इसके ऊपर बताता हूँ कि देखें, ये जो लॉक लगे होते हैं, यानी ये जो लॉक लगे होते हैं, ठीक है, मैं आपको दूसरा कैमरा करके दिखाता हूँ। अच्छा, ये जो लॉक है ना, इनके ऊपर, लॉक के ऊपर एक प्लास्टिक नुमा एक चीज़ लगी होती है, यानी रबड़ किस्म की लगी होती है। जब ये रबड़ ख़त्म हो जाती है ना, तो तब ये आवाज़ आने लग जाती है। ये देखें, ये अब इसके लिए मैंने एक शॉर्टकट का वो भी किया हुआ है, मैं आपको बता देता हूँ। इस आवाज़ को ख़त्म करने के लिए मैंने वो भी किया है, अदरवाइज़ आपका पूरा ये लॉक चेंज होता है। और अगर लॉक चेंज नहीं भी करते हो तो अगर इसको खुलवा लो, खुलवाने के बाद अगर यहाँ पे कोई इसकी रबड़ वगैरह मिलती है, अदरवाइज़ मैंने पूछा था, मिलती तो नहीं है, मगर कोई ना कोई जुगाड़ हो सकती है भाई, क्योंकि इतने महंगे लॉक हैं। एक एक लॉक जो है तकरीबन 800-900 रुपए का एक एक लॉक है। अच्छा, तो ये इसमें देखिए जी, मैं आपको चाबी से बताता हूँ कि ये लॉक जो है, अच्छा, ये लॉक देखें जी, ये लॉक सिस्टम जो है ना, इसकी ये रबड़ें घिस चुकी हैं। ठीक है, अब इस वाले की रबड़ बिल्कुल ठीक है। ये देखें, आपको नज़र आ रही है, ये जो पीछे वाला जो डोर है ना, इसकी ये रबड़ देखें बिल्कुल परफेक्ट है। ठीक है, तभी ये साउंड आपका बिल्कुल A1 आ रहा है। ये देखें, देखें, बिल्कुल सेट आ रहा है। और इसका जो है ना, इसका जुगाड़ मैंने क्या लगाया हुआ है मैं आपको दिखाता हूँ कि इसका जुगाड़ मैंने, तो लाइट में सेट कर लूँ। देखें, इसका जुगाड़ ये है ना कि लेट सपोज इधर मैंने हल्की सी टेप लगाई हुई है। ठीक है, अब मैं इस टेप को जल्दी से उतार के मैं आपको नई टेप, ये टेप मैंने उतार दी। अब आप इसको देखिए कि ये टेप जब मैंने उतारी है तो अब साउंड सुने, अब आवाज़ में फ़र्क आया। ठीक है, ये देखो, देखा है आपने, अब इसको सुने, ओरिजिनल साउंड ये है, यानी जो गाड़ी का अपना साउंड होता है ना, वो ये है। ठीक है, और ये वाला जो है, ये चेक करें, देखा है फ़र्क, देखें। तो इसका मैंने एक छोटा सा जुगाड़ ये लगाया फ़िलहाल के लिए कि मैंने इस जगह पे हल्की सी टेप लगाई है। ठीक है, अब तक तो आपको पता लग गया होगा। ये देखें जी, तो ये दोनों
जो लॉक के अंदर जो रबड़े लगी होती हैं, यानी उसकी एक प्लास्टिक नुमा रबड़ होती है। ये देखिए, आपको दोबारा से दिखाता हूँ। ये देखिए जी, ये रबड़ जो है सब, ठीक है, ये जो काली ये प्लास्टिक लगी होती है, ये इन दरवाज़ों में घिस चुकी है। अभी इसका भी कुछ बेहतर है, यानी ख़राब नहीं हुआ, ठीक है। तो मैं ये सोच रहा हूँ कि या तो हम इसको पूरे लॉक को चेंज करें, या फिर इस लॉक को खोल के इस चीज़ के ऊपर कोई प्लास्टिक लगवाएं, तब जाके ये ठीक होगी। और अगर ये प्लास्टिक इसके अंदर का मिल जाता है तो फिर तो बेस्ट हो जाएगा, और अगर नहीं मिलता तो फिर कोई अपनी जुगाड़ करेंगे, क्योंकि ये तो 4 दरवाजे हैं, 4 दरवाज़ों के 4 लॉक हो गए। तो एक एक लॉक की कीमत तकरीबन है 1100 रुपये, ओरिजिनल वाले की है ही है। तो अच्छा खासा फिर मतलब आपका वो हो सकता है, यानी पैसे बन सकते हैं। तो मेरे भाई इस चीज़ को तो हम लोगों ने जुगाड़ ही लगानी है कोई, क्योंकि अब मैं ये चारों लॉक तो नहीं चेंज कर सकता, क्योंकि लॉक मेरे बिल्कुल ठीक हैं और सिर्फ इनकी ये रबड़ें जो हैं ये घिसी हुई हैं। मगर इसके लिए फिर मैंने जुगाड़ वही लगाई है कि यहाँ पे मैंने टेप लगाई हुई है, यहाँ पे हल्की सी टेप लगाई है। अब मैं आपको चेक करवाता हूँ कि दूसरा लॉक में मैंने टेप लगाई है, उसमें थोड़ा दरवाज़ा अटक रहा है मगर साउंड बंद हो चुका है। तो ये देखें, जैसे ये बिल्कुल परफेक्ट है, ठीक है। और अभी मैंने यहाँ से वो टेप हटा दी है, यहाँ से मैंने वो टेप हटा दी है। तो अभी आप इसका साउंड सुनो, यानी कड़क करके दरवाज़ा बंद हो रहा है, ठीक है। तो लिहाजा अब मैं आपको ये भी दिखाता हूँ कि इस वाले को भी मैंने ठीक किया है, ठीक है। और ये वाला जो है इस पर भी वही सिस्टम आ रहा है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये देखें, ये गाड़ी, ये देखें जी, ये गाड़ी, ये देखें मैंने टेप लगाई हुई है, इधर हल्का सा मैंने टेप लगाई हुई है, ठीक है। ये आपके सामने लगी हुई है, ठीक है। और इस साउंड को बंद करने के लिए, यानी इस साउंड को यहाँ की, क्योंकि इस लॉक की भी रबड़े घिसी हुई हैं, यानी आप जाके देखो, ये देखो, ये देखो, इस पे भी देखो वाइट वाइट नज़र आ रहा है, यानी इसकी भी जो प्लास्टिक है वो घिस चुकी है। मगर इसके लिए मैंने हल्की सी जुगाड़ ली कि इतना सा पीस मैंने टेप का लगा के इधर लगा दिया है, जिससे ये साउंड बंद हो गया है। ये देखें, देखें, मगर दरवाज़ा अटकता है इसमें ज़रा सा, ये देखें। मगर अब हम तेज़ी से बंद करेंगे तो ठीक हो जाएगा, ये देखें, साउंड हमारा ठीक हो जाता है। अच्छा, ये 4 सिस्टम तो मैंने आपको बता दिए, यानी गाड़ी के 4 सिस्टम में, यानी ये दरवाज़ा, वो इन 3 दरवाज़ों की रबड़े जो हैं वो घिसी हुई हैं, ठीक है, लॉक की। और इस दरवाज़े की बिल्कुल परफेक्ट है। इसके ऊपर प्रॉपर एक नेक्स्ट वीडियो आएगी मेरी इंशाल्लाह, क्योंकि उसके लिए ये करना है कि पूरे लॉक को खोलना है, ठीक है। अगर लॉक को नहीं खोलेंगे तो मैं कोई और जुगाड़ निकालूंगा, ठीक है, क्योंकि हम पाकिस्तानी जब तक जुगाड़ ना निकालें तो हम लोगों को चैन नहीं आता, ठीक है। तो मैं इसकी जुगाड़ निकालूंगा और फिर मैं आपको बताऊंगा कि ये साउंड को मैंने कैसे ठीक करना है, ठीक है। अभी इसमें एक और मसला ये कि ये डिग्गी मेरी जो है सही बंद नहीं हो रही, यानी मैं इसका लॉक खोलता हूँ, ठीक है। ये डिग्गी जो है आपके सामने मैंने ये लॉक खोला, ठीक है, ये देखें, सही है। अभी जब ये बंद होगी ना, यानी ये बंद होने सब्र करेंगे, तो अभी ये देखें, ये ठीक है, देखें, देखें, इसको ज़ोर से बंद करना पड़ता है, ये देखें, ये देखें, ये देखें, ठीक हो गया, ये देखें, बंद हो रहा है ना, ठीक है, बिल्कुल परफेक्ट बंद हो रहा है। क्यों? इसका क्या वजूहात थी जो मैंने पहले बताया था आपको। तो ये डिग्गी का जो है लेवल आपने यहाँ से ठीक करना है, यानी ये आपका जो लेवल साइड है, ठीक है, ये आपने देखा है, इसको आपने रखना है 3 के ऊपर, ठीक है। क्योंकि जब आप यहाँ से इसको 2 पे लेके जाते हो ना, लेट सपोज ऐसे ये बंद होती है, ठीक है, तो वहाँ से डिग्गी का लेवल ऊपर होगा और यहाँ से डिग्गी का लेवल बिल्कुल बंद होगा, यानी ये जब बंद होगी ना, ठीक है, ये देखें बंद नहीं होगा, देख रहे हैं, बंद नहीं हुआ, ये देखें, ये देखें, देखें बंद नहीं हो रहा, सही है। तो आपने इसको ऐसा खोलना है, ठीक है, इसको आपने करना है 3 के ऊपर, यानी 3 नंबर की चूड़ी पे लेके आना है, ठीक है, सही है। और अब आप देखेंगे गाड़ी की, ठीक है, ये देखें, ठीक है,
ये देखिए। ओके, अब इसके लॉक में भी थोड़ा सा मसला ये चल रहा है कि कभी ये डिग्गी को बंद करता है, कभी डिग्गी को बंद नहीं करता। तो ये अच्छा जी, तो यहाँ पे मैंने आवाज़ अपनी रिकॉर्डेड की है, ठीक है जी। हम लोगों ने लगाना है इसमें ग्रीस और WD-40 लगाना है, ठीक है। WD-40 आपने जी लॉक के अंदर लगाना है, ताकि मैं आपको ये बता दूं कि आपने इस लॉक में WD-40 लगाना है। ये देखिए जी, ये मैंने WD-40 इसमें लगा दिया अच्छे से। ये WD-40 इसको नरम भी कर देगा, जो जंग वगैरह है वो भी ख़त्म कर देगा। फिर इसके बाद आपने इसी के अंदर थोड़ी सी ग्रीस भी लगानी है, ठीक है। ये मैंने अभी WD-40 थोड़ा और मार दिया ताकि वो इससे नरम हो जाए, ताकि इसका ये सारा मसला हल हो जाए, ठीक है जी। अभी आप ये देखें, अभी मैंने इस जगह पे आपको इस लॉक के अंदर, यानी लॉक का जो कुंडा है उसमें मैंने हल्की सी ग्रीस भी लगा दी। वो ग्रीस इसलिए लगा दी ताकि ये इसके ऊपर भी मतलब नरम हो जाता है। नरम होने की वजह से आपकी जो डिगी है वो बिल्कुल परफेक्ट बंद होती है। ये देखिए जी, मैंने यहाँ पे भी ग्रीस इसको लगा दी है, और इसके ऊपर आप जब डिगी को बंद करेंगे तो आपकी डिगी बिल्कुल स्मूथली बंद होगी। ये मैंने देखें सारी इसमें ग्रीस लगा दी है, ठीक है। अभी देखें, अब मैंने थोड़ा सा लॉक के ऊपर भी ग्रीस लगा दी, ठीक है। अभी देखें, WD-40 के बाद मैंने यहाँ से थोड़ी सी ग्रीस उठाई उंगली में, ठीक है, और इस ग्रीस को इसके अंदर मैंने लगा दिया, ताकि इस लॉक के अंदर मैंने इसको लगा दिया, ठीक है। ये जब ग्रीस अंदर चली जाएगी तो आपका लॉक और भी स्मूथ हो जाएगा और इजीली आपकी ये डिग्गी बंद होना स्टार्ट हो जाएगी। अच्छा जी, तो मैंने अपने हाथ साफ़ कर लिए हैं, तो अभी पेचकस की मदद से अभी हम इस डिग्गी को दोबारा से खोलेंगे, और इसका ये लेवल जो है ये मैंने बिल्कुल परफेक्ट कर दिया, ठीक है। और अभी मैं जब ये डिग्गी खोलूँगा तो उसमें जो लॉक सिस्टम है, लॉक को भी हम थोड़ा सा ओपन करेंगे, ताकि आपका ये डिग्गी का जो लॉक है उसमें अटके नहीं, ठीक है। ये देखें जी, ये मैंने डिग्गी को बंद किया, बिल्कुल परफेक्ट बंद हो रही है, ठीक है जी। यहाँ पे अजानें हो रही थी इसलिए मैंने म्यूट कर दिया, ठीक है जी। यहाँ पे देखें जी, ये देखें, दोबारा से मैंने बंद किया, बिल्कुल परफेक्ट लेवल में डिग्गी हमारी बंद हो रही है, ठीक है जी। एक और सिस्टम ये है कि आप अपना जब ये लॉक खोलते हो, ठीक है, लॉक खोलने के बाद आपने इसको लॉक के अंदर पेचकस की मदद से थोड़ा सा पीछे की तरफ लॉक करना है। वो किस तरह करते हैं, आइए मैं आपको बताता हूँ। ये पेचकस आपने ले लिया, पेचकस से देखें जो ऊपर वाला लॉक है और इस तरफ का लॉक है, ठीक है। अगर ये ऊपर आपसे हो चुका है तो फिर तो डिग्गी बिल्कुल बंद नहीं होगी, तो आपने ऊपर से बटन को प्रेस करना है, बटन से प्रेस करके इसको पीछे की साइड पे करना है, ठीक है। जैसे ये देखिए, ये मैंने हल्का सा पीछे से बटन प्रेस किया, प्रेस करने के बाद मैंने इसको हल्का सा पीछे कर दिया। जब ये लॉक पीछे हो जाएगा तो आपका बिल्कुल लॉक तरीके से बैठेगा भी अपनी जगह पे, और ऊपर की तरफ भी नहीं आएगा। ये आप चेक करें, ये मैंने बंद किया, ये देखें, इजीली आपकी डिग्गी बंद होना स्टार्ट होगी, ठीक है मेरे भाइयों। तो मैंने अच्छे तरीके से आपको समझा दिया। तो जी मेरे भाइयों, इसमें पीछे अजान हो गई थी इसलिए मैंने म्यूट करके रिकॉर्डिंग ऑन करके आपको सारे तरीके से समझा दिया। मैंने आपको डिग्गी के लॉक का सिस्टम भी बता दिया, चारों दरवाज़ों में आवाज़ का जो फ़र्क होता है मैंने उसके लॉक का भी सारा समझा दिया आपको, और इसका छोटा मोटा क्या जुगाड़ है मैंने वो भी आपको उसका तरीक़ेकार बता दिया, ठीक है। इंशाल्लाह मैंने लॉक का सिस्टम ये जो है अभी तो काम कर रहा है, मगर इस पर मज़ीद एक अच्छी वीडियो एक और भी बनाऊंगा मैं, ताकि अगर मैं एक लॉक को खोलता हूँ, अगर लॉक को खोल के वो सिस्टम मेरा हल होता है तो फिर मैं बारी बारी सारे लॉकों को खोल के उसको ठीक करवा दूंगा। अदरवाइज अगर नहीं भी होता तो फिर मैं एक एक लॉक करके चेंज करूंगा। तो ये वीडियो भी आपको समझ आ गई होगी अच्छे तरीके से, मैंने आपको गाइड भी कर दिया, और जो डिग्गी का मसला मेरा था वो डिग्गी का मसला भी मैंने हल कर दिया, पेचकस की मदद से इसको पीछे भी कर दिया। तो होपफुली ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। तो थैंक यू सो मच, अपना बहुत ख्याल रखें, जॉय विद जुनैद को सब्सक्राइब करें, मेरे हर आने वाली वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और दुआओं में याद रखें, अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।